मासूम जानवरों के बारे में कुछ ऐसे अजीब फैक्ट जिन्हें आप सुनकर बोलोगे क्या बात है। नंबर 1, हॉर्न लिज़ार्ड जब भी अपने आसपास खतरा महसूस करती है जैसे जंगली बिल्ली से, तो फिर वो अपने डिफेंस मैकेनिज्म एक्टिवेट करते हुए अपनी आंखों से खून फेंकती है। नंबर 2, वॉम्बैट एकमात्र ऐसा जानवर है जब भी वो पॉटी करता है तो उसकी पॉटी का शेप ट्यूब शेप होता है। अब ये मत पूछना कैसे। नंबर 3, इमॉर्टल जेलीफिश है जो कि अपने लिविंग साइकिल को ब्रेक करती है, यानी कि वो कभी मर नहीं सकती। और इमॉर्टल जेलीफिश के बारे में अगर बहुत ज़्यादा जानना है तो मैंने उसकी डिटेल शॉर्ट बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, यहाँ पर आ रहा होगा, उस पर जाके क्लिक करो। लाइक एंड सब्सक्राइब।